Jai Bharat everyone, and welcome to Advait Achievers. In our previous video, we have finished discussing the modern theory of evolution, chemogeny, and the experimental proof give of the theory proposed by Oparin and Helden, that experimental proof in the form of Urey and Miller's experiment. So in this video, we are going to discuss about organic evolution and the evidences of evolution. So let us move on discussing organic evolution. Now this chemical evolution, which was proposed by Oparin and Helden, was replaced by organic or biological evolution, because this organic evolution tells us how or the different or the complex life forms slowly and steadily, dheere dheere kaise wo exist hona shuru hui, how did these came into existence, right? So the term organic evolution was proposed by Charles Darwin, and which signifies descent with modifications. This term is very, very important, descent with modifications. Why is this important? Why is this term so very important? The reason being, when I say descent with modifications, it means the next generation जो आएगी वो थोड़े बहुत modifications के साथ आएंगे, right? क्यों? Today we now know that there is the sexual reproduction and crossing over of genes, और उसकी वजह से एक variation आता है जिसके वजह से थोड़े modifications हो रहे हैं. But when he proposed this theory, basically what he meant was to make everyone understand कि जो हमारे descent माने हमारे बाद वाली generation है, उसके जो कैरेक्टर्स है, उसकी जो अडेप्टेशंस होंगी, दे विल बी अ बिट डिफरेंट, राइट? और विथ मॉडिफिकेशंस, कि जो एक पेरेंटल जनरेशन में था उससे थोड़ा सा डिफरेंट होगा, एंड दैट विल बी मेंट फॉर द बेटर अडेप्टेशन टू फॉर द सराउंडिंग्स, और यू कैन से द हैबिटेट. सो डिसेंट विथ मॉडिफिकेशंस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट विच वॉज स्टेटेड बाई चार्ल्स डार्विन, राइट? दैट द नेक्स्ट जनरेशन विच कम्स, it comes with certain modifications, means it is a little bit different from the parental generation. तो जो हमारे बाद वाली generation है उसको हम बोलते हैं हमारे descendants. जो हमसे पहले वाली generation है वो हमारे ancestors, right? Parents से भी पहले वाली बात, हाँ, दादा पर दादा, तो वो हमारे ancestors हुए, right? Okay. Now children, we need to understand things that all existing life forms, they share similarities and share some common ancestors. जैसे we know, if we talk about human population, हमारे सबके अंदर एक similarity है, वो क्या है? हर एक इंसान की दो आँखें, एक नाक, दो कान, दो हाथ, दो पैर, ये तो common है, this will be seen in every human being. पर क्या हम exactly same है? नहीं, हम similar हैं. और हमारे जो ancestors थे वो भी कॉमन एंसेस्टर्स हैं, उन्हीं के हम सारे वंशज हैं, समझ में आया, राइट? सो हाउएवर दीज एंसेस्टर्स वर प्रेजेंट इन डिफरेंट पीरियड्स इन द हिस्ट्री ऑफ द अर्थ. माने जब हम आगे पढ़ेंगे इस चैप्टर में, वील कम टू अ पॉइंट कॉल्ड जियोलॉजिकल टाइम स्केल. जियोलॉजिकल टाइम स्केल के हिसाब से इसमें हम क्या पढ़ते हैं कि हमने अर्थ के डेवलपमेंट को साथ ही साथ बायोलॉजिकल माने लाइफ के इवोल्यूशन को अलग अलग एराज में डिवाइड किया है ताकि हम उसको बेटर समझ सकें. अब उस टाइम पे अर्थ की सराउंडिंग्स क्या थी, उसके एटमॉस्फेयर कैसा था, कैसे हैबिटेट्स हुआ करते थे, एंड अकॉर्डिंगली लाइफ वॉज सपोर्टेड. ऐसे लाइफ फॉर्म्स तब होना शुरू हुए थे कि जो कि उस एनवायरनमेंट में सर्वाइव कर सके. सो वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट दे वर प्रेजेंट इन डिफरेंट पीरियड्स इन द हिस्ट्री ऑफ द Earth, right? So geological history of the earth is closely related to its biological history, right? Understood? Okay. And also organic evolution states a very simple thing which you need to understand, ki the complex forms which are existing now, jo abhi hain, they have not just come up like this. They have been evolved from किसमें से? Earlier, simpler forms by gradual changes
ओवर अ लॉन्ग पीरियड, स्लोली स्टडीली चेंजेस होते गए और उसमें से धीरे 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 करके जो कॉम्प्लेक्स लाइफ फॉर्म्स जो अभी एग्जिस्ट कर रहे हैं वो आए हैं, राइट? तो ये पॉइंट समझने के लिए कि ऐसा कैसे हमसे पहले या किसी भी ऑर्गेनिज्म से पहले जो लाइफ फॉर्म्स, पहला लाइफ फॉर्म था या उसके बाद जो धीरे धीरे इवॉल्व होकर आना शुरू हुए वो कैसे होंगे, उसका अगर हम कंपैरेटिव स्टडी करें तो हम इस ऑर्गेनिक इवोल्यूशन को बेटर समझ पाते हैं. अंडरस्टूड? एंड हेंस देर आर एविडेंसेस विच हेल्प अस टू अंडरस्टैंड दिस ग्रेजुअल प्रोसेस ऑफ इवोल्यूशन, राइट? सो नेक्स्ट दैट वी आर गोइंग टू टेक अप इज एविडेंसेस ऑफ इवोल्यूशन. So, the evidences which are available, which help us to understand evolution, we can put them into 5 categories. They can be put up as morphological and anatomical evidence, right? Now, morphological and anatomical evidence, they tell us about the external and internal structures of the life forms which existed in the history, right? Which existed earlier than us. तो उनके स्ट्रक्चरल फीचर्स को कंपेयर हम कर सकते हैं जिससे हमें पता पड़ता है कि क्या क्या मॉडिफिकेशंस हुए और अभी के मॉडर्न फॉर्म जो है उसमें क्या चेंजेस है, उसमें क्या बेटर अडेप्टेबिलिटी है, राइट? सो दैट इज़ अ कंपैरेटिव स्टडी, ठीक है? फिर दूसरा एविडेंस हम स्टडी कर सकते हैं, दैट इज़ एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस, कि अगर से इफ वी स्टडी द एम्ब्रियोज, वर्टिब्रेट एम्ब्रियोज, तो हमें पता चलता है कि एक जो डेवलपमेंटल स्टेज है उसमें तो मेजॉरिटी के कैरेक्टर्स कॉमन है, धीरे धीरे कुछ चेंजेस हुए जिससे कि उसका अभी का कॉम्प्लेक्स फॉर्म जो है वो बना है, राइट? द थर्ड कैटेगरी वी कैन टेक इज पैलियोन्टोलॉजिकल एविडेंस. पैलियोन्टोलॉजिकल एविडेंस इज बेसिकली बेस्ड ऑन द स्टडी ऑफ से फॉसिल्स, कि जो अभी है नहीं, राइट? और जिनके जिनके क्या कैरेक्टर्स थे, क्या फीचर्स थे, राइट? इफ़ वी स्टडी से क्लासिफिकेशन आल्सो, तो तब भी हम समझ पाते हैं कि से फिश के बाद एम्फीबियंस, ठीक है? तो वो ट्रांजिशन कैसे हुआ होगा फ्रॉम वाटर टू लैंड, ऐसा क्या कोई इंटरमीडिएट फॉर्म आया होगा कि जो इस ट्रांजिशन को पहले इंटरमीडिएट फॉर्म दे एंड देन फाइनली ऐसा एक लाइफ फॉर्म बने कि जो कम्प्लीटली लैंड पे रहने के लिए हैबिचुएटेड है कि नहीं. अंडरस्टूड? सो दोज वी स्टडी अंडर पैलियोन्टोलॉजिकल एविडेंस. देन कम्स द नेक्स्ट कैटेगरी एज बायोजियोग्राफिकल एविडेंस, कि किस तरीके से जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनका डिस्ट्रीब्यूशन ऑन दी अर्थ कैसे है, और अगर कोई ऑर्गेनिज्म एक जगह से दूसरी जगह गया है तो उसके अंदर क्या क्या चेंजेस आ सकते हैं, वो भी उससे एक नया स्पीशीज डेवलप हो सकता है, राइट? सो दैट ऑल कम्स अंडर बायोजियोग्राफिकल एविडेंस. एंड फाइनली फिजियोलॉजिकल एंड बायोकेमिकल एविडेंसेस, दैट हेल्प्स अस टू अंडरस्टैंड द काइंड ऑफ फिजियोलॉजी और काइंड ऑफ मेटाबॉलिक रिएक्शंस, बायोकेमिकल रिएक्शंस विच वर टेकिंग प्लेस इन द सिंपलर लाइफ फॉर्म्स विच गॉट मोर एंड मोर कॉम्प्लेक्स इन टू द प्रेजेंट डे ऑर्गेनिजम्स, राइट? सो दीज आर द 5 कैटेगरीज ऑफ एविडेंसेज ऑफ evolution. Each one of this we are going to discuss in detail. So we start with the first one, that is the morphological and anatomical evidence. Again children, I am repeating ki morphological and anatomical evidence hai, ye kiske upar based hai, right? They are based on the comparative study, right? Based on the comparative study of external, morphological माने external and internal, anatomical माने internal study के ऊपर dependent है. किसके? Of the structures of living organisms of different groups. All right? So based on that we can understand what are the structural similarities and how they must have evolved. So under this category, the first category, morphological and anatomical evidence, can also be sub-categorized, ठीक है? तो इसकी sub-categories में हम पढ़ने वाले हैं, and the first sub-category of it is known as homologous organs. Okay, so let us understand
what are homologous organs? The organs or structures which have similar basic structure. I repeat the definition, please, this is important, pay attention. The organs or structure. The organs or structure which have basic similar, or you can say similarity, which have similar basic structure, which have the organs or structure which have similar basic structure. Remember this. And which have similar basic structure, right? And origin. Origin, when I'm talking here, developmental origin, right? And origin, but perform different functions, right? Hope you all are clear with the definition, right? So homologous organs are organs or structures which have similar basic structure and origin but are performing different functions. Isko aur behtar hum examples ki help se padhte hain, right? That let us take the example of homologous organs. Say hands of a man and four limbs of a horse or any other running animal you can take, right? And hands of a man and the flippers of a whale. Let us understand with the help of a picture. Yeah. So here, can you say this is the design of the four limb of man? Hamare haathon ki andar ki rachna hai, theek hai? And this what I have put up is of a cheetah. Now if you take a look at their structure, they're pretty much similar, right? Pretty much similar, but our hands do not help us in running, correct? Whereas the forelimb of a cheetah is used when it runs. Understood? So again, relate it with the definition that they have similar basic structure in origin but perform different functions. Let us take a look at another example. The heart of vertebrates. Now this is something important, pay attention. Okay, heart of vertebrates. Here I have put up four different types of hearts. It says two chambers, three chambers and four chambers. Now what is that? We know the vertebrate heart has the chambers, which are auricles and ventricles, which are the main chambers, and then there are accessory chambers. We'll discuss that when we discuss the anatomy of heart. All right, right now come back to this. All right, so in case of fish, if we talk about, right, the fish has one auricle, one ventricle. Okay, so there are two chambers. Okay, in case of an amphibian, right, there are three chambers. Say this is the right auricle, left auricle, and this is one ventricle. So there are three chambers, right? In case of reptile, again same, right auricle, left auricle, but here in case of ventricle, you can see there is a partition sort of stuff which is present and which divides the ventricle partially. Complete division nahi hai, partial division hai. So still we call this as one single ventricle only. Okay, and when we come to birds and mammals, there is complete partition, and so four chambers are formed. This considering as the right auricle, left auricle, right? Right ventricle and left ventricle. Now structurally these all are similar, okay? They have developed from the same, or they have a same origin,
हाँ, पर फंक्शंस में, हार्ट का फंक्शन तो पंपिंग ही होता है, तो फंक्शन में कैसे डिफरेंट? फंक्शन में वो डिफरेंट है द टाइप ऑफ ब्लड दे पंप. ओके, दैट इज इन केस ऑफ फिश, बिकॉज देर इज ओनली वन चेम सॉरी टू चेम्बर्स, देर इज कंप्लीटली डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बीइंग सर्क्यूलेटेड. वेर इज इन केस ऑफ एम्फीबियन, इट इज अ मिक्स्ड ब्लड सर्क्यूलेटिंग. इन केस ऑफ रेप्टाइल ऑल्सो देर इज अ 3.5 चेम्बर हम बोलते हैं जिसको, राइट? बट स्टिल इट इज अ टाइप ऑफ मिक्स्ड ब्लड विच इज बींग सर्क्यूलेटेड. एंड वेर एज द हार्ट ऑफ बर्ड एंड मैमल, राइट, इट फंक्शंस टू पंप अ कंप्लीटली सेपरेट, दे शो दैट डबल सर्क्यूलेशन वेर देर इज द सेपरेशन ऑफ ऑक्सीजनेटेड एंड डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड. हेंस दे वेरी इन देयर फंक्शंस, राइट? आई होप चिल्ड्रन आई एम क्लियर हेयर. ओके, लेट अस गो टू द नेक्स्ट एग्जाम्पल. द थॉर्न्स ऑफ बोगनवेलिया एंड टेंड्रिल्स ऑफ पैसिफ्लोरा, और यू कैन से टेंड्रिल्स ऑफ कुकरबिटा. नाउ लेट अस चेक आउट दिस फिगर, राइट? नाउ वी नो दैट द थॉर्न एंड द टेंड्रिल बोथ हैव ओरिजिनेटेड फ्रॉम द सेम एरिया. सेम एरिया इन द सेंस सेम मॉडिफिकेशन, और उनका जो फॉर्मेशन है वो सेम है, स्ट्रक्चरली फॉर्मेशन सेम है, पर क्योंकि उनको डिफरेंट फंक्शन करना है, थॉर्न का फंक्शन और टेंड्रिल का फंक्शन डिफरेंट है, राइट? थॉर्न्स आर मेंट फॉर प्रोटेक्शन, टेंड्रिल्स आर मेंट फॉर सपोर्ट, राइट? सो दैट वेज दे हैव डेवलप फ्रॉम द सेम रीजन, बट देयर फंक्शन इज डिफरेंट, राइट? सेम वे वी कैन टेक अनदर एग्जाम्पल, दैट इज ऑफ फाइलोक्लेड ऑफ ओपनशिया एंड द स्टेम ऑफ एनी प्लांट. नाउ वॉट इज अ फाइलोक्लेड? इफ यू कैन रिकॉल द मॉडिफिकेशंस ऑफ प्लांट द इन दैट प्लांट. नाउ जनरली स्टेम का फंक्शन जो है इट इज टू होल्ड द प्लांट अपराइट, राइट, एंड बेयर दोज लीव्स एंड फ्लावर्स एंड ऑल दैट. हाँ, उसकी उसके बेसिक फंक्शंस हैं. बट इन केस ऑफ अ फाइलोक्लेड वॉट हैपन्स? ओपनशिया इज अ डेजर्ट प्लांट, सिंपली कैक्टस हम बोलते हैं उसको, इट इज अ डेजर्ट प्लांट. तो वहाँ पे लीव्स जो है वो मॉडिफाई हो चुके हैं छोटे छोटे स्पाइंस में, है ना, ताकि ट्रांसपीरेशन कम हो. तो लीव्स का जो फंक्शन है फोटोसिंथेसिस, दैट इज टेकन अप बाय द स्टेम इन केस ऑफ ओपनशिया, एंड हेंस वी आर कॉलिंग इट अ फाइलोक्लेड. तो वो फाइलोक्लेड भी स्टेम ही है, और नॉर्मल किसी प्लांट का स्टेम भी स्टेम है, उसका ओरिजिन सेम है, फाइलोक्लेड भी स्टेम ही है, राइट? बट इवन दो इवन फाइलोक्लेड बीइंग अ स्टेम, वो फंक्शन डिफरेंटली कर रहा है, राइट? सो दैट इज कॉल्ड एज फाइलोक्लेड. तो ये होमोलोगस ऑर्गन्स हो गए कि जिनका डेवलपमेंट है, ओरिजिन है, वो सिमिलर है, बट दे परफॉर्म डिफरेंट फंक्शंस. चिल्ड्रन वी हैव टू अंडरस्टैंड एंड रिमेंबर दिस वन थिंग, दैट होमोलोगस ऑर्गन्स दे हेल्प अस टू अंडरस्टैंड डाइवर्जेंट इवोल्यूशन. अब ये डाइवर्जेंट इवोल्यूशन क्या होता है, राइट? लेट अस अंडरस्टैंड दैट. डाइवर्जेंट इवोल्यूशन समझने में हमें कैसे मदद मिल रही? एज द सेम स्ट्रक्चर्स, लेट अस राइट इट डाउन हियर, आई एम पुटिंग इट हियर, एज the same structures, same structures, जैसे stem, phylloclade, समझने की कोशिश करना. हाँ, as the same structures get modified, क्यों? To perform different functions, right? Due to adaptive radiations. Pay attention to this. This is very important. डाइवर्जेंट इवोल्यूशन, एक कॉमन पॉइंट से अलग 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 फॉर्म्स में मॉडिफाई होना. तो इनका जो ओरिजिन है
वो सेम है. वहां से डिपेंडिंग अपॉन वो क्या होता है, मॉडिफाई होते हैं. क्यों? टू परफॉर्म डिफरेंट फंक्शंस. किसकी वजह से? ड्यू टू अडैप्टिव रेडिएशन, वहां के सराउंडिंग को अडैप्ट होने के लिए. जैसे हम फाइलोक्लेड का एग्जांपल ले रहे हैं कि वो भी एक बेसिक स्टेम ही है, पर क्योंकि वो डेजर्ट में है, लीव्स अफोर्ड नहीं हो सकते, ट्रांसपिरेशन कम करना है, तो वो मॉडिफाई, स्टेम मॉडिफाई हो गया, फ्लैशी हो गया, थिक एंड फ्लैशी हो गया, और वो फोटोसिंथेसिस करने लगा. अंडरस्टूड? सो इट गेट्स मॉडिफाइड ड्यू टू, यू नो, टू परफॉर्म डिफरेंट फंक्शंस ड्यू टू अडैप्टिव रेडिएशंस. चिल्ड्रन, दिस पॉइंट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पे मच अटेंशन ऑन दिस, राइट? सो विद दिस वी आर डन विद द होमोलोगस ऑर्गन्स. अंडर मॉर्फोलॉजिकल एंड एनाटॉमिकल एविडेंसेस, द फर्स्ट पोर्शन वी हैव फिनिश्ड, दैट इज मॉर्फोलॉजिकल, सॉरी, होमोलोगस ऑर्गन्स. द नेक्स्ट वी आर मूविंग ऑन इज टू अंडरस्टैंड एनालोगस ऑर्गन्स. ओके, सो वॉट आर एनालोगस ऑर्गन्स? ओके, लेट इस अंडरस्टैंड दैट. देखो, होमोलोगस की डेफिनेशन क्लियर है, सेम स्ट्रक्चर एंड ओरिजिन, डिफरेंट फंक्शन. एनालोगस ऑर्गन इससे उल्टे हैं. ओके, एनालोगस ऑर्गन्स आर ऑर्गन्स, लेट अस नोट इट डाउन ओनली, ऑर्गन्स विच डिफर इन ओरिजिन एंड स्ट्रक्चर बट परफॉर्म सिमिलर फंक्शंस. तो होमोलोगस ऑर्गन से उल्टी डेफिनेशन है, सो पे अटेंशन टू दैट. ऑल राइट, दैट विच डिफर इन ओरिजिन एंड स्ट्रक्चर बट परफॉर्म सिमिलर फंक्शंस, देन सच ऑर्गन्स आर कॉल्ड एनालोगस ऑर्गन्स. लेट अस टेक एग्जाम्पल, तो हम बेटर समझ पाएंगे. राइट, विंग्स ऑफ बर्ड्स एंड विंग्स ऑफ इंसेक्ट. नाउ टेक अ लुक एट दिस फिगर. वी नो बोथ आर यूज फॉर फ्लाइंग, करेक्ट? सो उसका फंक्शन सेम है, पर दोनों का डेवलपमेंट है, दोनों का जो ओरिजिन है वो काफी डिफरेंट होता है. राइट, सो दे आर एनालोगस ऑर्गन्स. देन अनदर एग्जाम्पल वी कैन टेक इज द फाइलोक्लेड ऑफ ओपेंशिया इन लीव्स. होमोलोगस में हमने स्टेम लिया था, एनालोगस में हम फाइलोक्लेड को कंपेयर कर रहे हैं लीव्स के साथ. सो डू नॉट गेट मिक्स्ड अप चिल्ड्रन ओवर हियर. जैसे फाइलोक्लेड बेसिकली स्टेम है, ठीक है, तो उसका स्ट्रक्चर लीफ से अलग है, ऑल राइट, पर वो फंक्शन किसका कर रहा है? लीफ का. अपंशिया बीइंग अ डेजर्ट प्लांट, राइट, लीव्स जो है मॉडिफाई हो चुके हैं स्पाइन्स में या थॉर्न्स में, इसलिए वो द स्टेम हैज टेकन अप द फंक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस, तो वो फाइलोक्लेड बन गया है, वी कॉल दैट. तो लीव्स का फंक्शन स्टेम कर रहा है, स्ट्रक्चरली दे आर डिफरेंट बट दे आर परफॉर्मिंग द सेम फंक्शन, ठीक है, हेंस दैट इज ऑल्सो एनालोगस ऑर्गन. अनदर एग्जाम्पल वी टेक, राइट, एंड दैट इज द आईज ऑफ सिफेलोपोड्स एंड ह्यूमंस. आईज ऑफ सिफेलोपोड्स एंड आईज ऑफ ह्यूमंस. सिफेलोपोड्स में हम एग्जाम्पल ले लेते हैं ऑक्टोपस, राइट, सो पे अटेंशन हियर. आप देखोगे, डोंट पे अटेंशन टू ऑल अदर लेबल्स ओवर हियर, हम अभी आई का स्ट्रक्चर नहीं कर रहे, राइट. हियर वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट द आई ऑफ ऑक्टोपस इज वेरी सिमिलर इन स्ट्रक्चर टू द वर्टिब्रेट आई, ओके, बट इट हैज इवॉल्व इंडिपेंडेंटली. तो ये उल्टा हुआ है. हमने होमोलोगस में पढ़ा था डाइवर्जेंट इवोल्यूशन, एक पॉइंट से होके अलग अलग रीत से वो स्ट्रक्चर मॉडिफाई हो रहा है, अडैप्टिव रेडिएशन. यहाँ इससे उल्टा है, वी आर स्टडिंग कन्वर्जेंट इवोल्यूशन, दैट इज पैरेलली स्ट्रक्चर्स जो डेवलप होते हैं उसको बोला जाता है कन्वर्जेंट इवोल्यूशन, राइट. सो दिस इज वॉट इट सेज, दैट द एनालोगस ऑर्गन्स दे हेल्प अस टू अंडरस्टैंड कन्वर्जेंट इवोल्यूशन. कन्वर्जेंट इवोल्यूशन को साथ ही साथ बोला जाता है, इट कैन ऑल्सो बी कॉल्ड
parallel evolution. राइट तो इसका मतलब ये नहीं है कि ऑक्टोपस की आई मॉडिफाई हो के वर्टिब्रेट आई बनी है. नहीं, स्ट्रक्चर में वो सिमिलर, दे आर नॉट सिमिलर इन ओरिजिन. ओके, दोनों का फंक्शन विजन है, विजन पर फंक्शन सेम है. राइट, बट द आई ऑफ द ऑक्टोपस इज सिमिलर इन स्ट्रक्चर, बट इट हैज इवॉल्व इंडिपेंडेंटली. राइट, दिस इज क्लियर. सो चिल्ड्रन, हियर आफ्टर दिस study, we are done with the first two subcategory of morphology and anatomical evidence. Remember, we studied under this homologous organs and analogous organs. Thank you and Jai Bharat.